જોકે પોષ વિસ્તારની વાત કરતાં સ્લામ વિસ્તારો આજે પણ ગંદકીમાં જ હોય તેમ લાગી રહ્યું છે ત્યારે હાલ આપણે વાત કરી રહ્યા છે ઊન વિસ્તારની ઊનપાટીયા પાસેના ભીંડી બજારના ગુલશન નગરમાં છેલ્લા ઘણા સમયથી ગંદુ વાસ મારતું પીવાનું પાણી આવી રહ્યું હોય જેને લઈને અનેક લોકો માંદા પડી રહ્યા છે ઝાડા ઉલટીના કેસો પણ આ વિસ્તારમાં વકરી રહ્યા છે

यहाँ पे? पे तो कई कितनी है हमारी जूनी कितनी होंगे पाँच सौ पलट पलोड़। होंगे हमारे भाई जूने पलट है जंगल था जब के हमारे तो पलट साकिर खान गुलशन नगर बी डी बिहार में रहता तो पैंतीस साल हो गया तो यहाँ पे पानी की बहुत ज्यादा समस्या है पानी में बास आती है बहुत मिनिमम दस से पंद्रह लोग बीमार है बच्चे बड़े लेके और जुल्ला वामिट शुरू हुआ है डॉक्टर बोलते हैं पानी की तकलीफ है हाँ कम्प्लेन की थी ऊपर साहेब हाँ, लोग कम्प्लेट की साहब लोग कोई आते नहीं क्या बोलते हैं साहेब लोग आते हैं तो राउंड मार के चले जाते हैं बोले काम कर से काम कर से काम करने कोई आता नहीं है तो कितने, कितने लोगों की यहाँ पर डर का, का माहौल ऐसा बैठा हुआ कि ऐसा कोरोना सिस्टम चल रहा है इसमें ज़्यादा पब्लिक के अंदर दहशत बैठी हुई है जुल्ला वामिट चल रही है और पाँच सौ लोग की जितनी यहाँ पे पाँच सौ घर जितना गुलशन नगर में प्लोडिंग है पर मैं यही कहना चाहता हूँ केंद्र सरकार से कि भाई आके ना यहाँ पे गरीबों की सहायता करें और जो तकलीफ़ है गरीबों को ये दूर करें क्योंकि हमेशा बारह माह से यहाँ पे पानी की तकलीफ़ है पहले तो पानी आता नहीं गर्मी के अंदर बहुत तकलीफ़ होती है और जब पानी आता है तो उसके ना ड्रेनेज लाइन की बहुत बास आती है હાલ તો સ્લમ વિસ્તાર સાથે સુરત મહાનગરપાલિકા દ્વારા ઓવરમાયુ વર્તન કરાઈ રહ્યું હોય જેને લઈ લોકોમાં પણ તંત્રની કામગીરી સામે રોષ જોવા મળી રહ્યો છે અઝર કુરશી સાથે પ્રકાશવાળા